आपको तो पता ही है कि मैं अतरंगी-अतरंगी चीज़ें बनाती रहती हूँ, इसलिए आज मैं एक और वीडियो लेके आई हूँ। मैंने तवे पे डाला है शैम्पू। अब आप लोग भी हैरान रह गए ना कि मैंने शैम्पू डाला और नमक डाल दिया। इस बार मैं क्या बनाने वाली हूँ, तो जैसे कि आप वीडियो में भी ऊपर देख रहे हैं कि एक आंटी ने तवे के ऊपर नमक डाला, शैम्पू डाला, नींबू का रस डाला, थोड़ा-सा पानी डाला और इसे पूरे तवे पे अच्छे से लगा दिया है। और आंटी का तवा तो एकदम चमक गया, लेकिन मेरे तवे को कुछ भी नहीं हुआ है। तो आंटी ने गैस पे से हटा दिया था। फिर उसके बाद इसके ऊपर लोहे वाला जूना रगड़ा था, लेकिन मैं ना इसको इसलिए रगड़ रही हूँ क्योंकि देखिए किनारे किनारे पे ना बहुत ज़्यादा ऑयल लगा हुआ है, थोड़ा सा जला हुआ है, लेकिन वो बिल्कुल भी साफ नहीं हुआ है। तो इसे तो मैंने अच्छे से रगड़ दिया है और ये बिल्कुल भी साफ नहीं हुआ। आंटी आपका तवा कैसे चमक गया? लेकिन कोई नहीं, मैं इसे दोबारा से ट्राई करूंगी।